कल 13 सितंबर को भारी बारिश के अलर्ट को देखते हुए डीएम उधम सिंह नगर उदयराज सिंह ने छुट्टी की घोषणा की है। छुट्टी का आदेश जारी करते हुए डीएम ने कहा कि भारत मौसम विज्ञान विभाग, मौसम विज्ञान केंद्र, देहरादून से जारी मौसम पूर्वानुमान के अनुसार दिनांक 13 सितंबर 2024 को उत्तराखंड राज्य के जनपदों में कहीं कहीं बहुत भारी से अत्यंत भारी वर्षा, कहीं कहीं गर्जन के साथ आकाशीय बिजली चमकने, वर्षा के अति तीव्र से अत्यंत तीव्र दौर की संभावना व्यक्त की गई है।